नमस्कार दोस्तों, क्या आप हफ्ते महीने भर से खांसी से परेशान हैं? कई सारी मार्केट में मिलने वाली कफ सिरप ले चुके हैं, एंटीबायोटिक भी खा चुके हैं, फिर भी आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है। ऐसा क्यों होता है? इतनी महंगी महंगी कफ सिरप खाने के बावजूद, इतनी महंगी एंटीबायोटिक खाने के बावजूद क्यों आपकी खांसी ठीक नहीं हो पा रही है? ऐसा क्या प्रॉब्लम, क्या दिक्कत हो रहा है जो कि आपकी खांसी को वो महंगी कफ सिरप या फिर एंटीबायोटिक ठीक नहीं कर पाती है? लेकिन वहीं पे अगर आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेते हैं, वो खांसी और आपका खांसी से जो भी दिक्कत है पूरी तरह से ठीक हो जाता है। ऐसा क्या है आयुर्वेदिक में? ऐसा क्या चमत्कार है आयुर्वेदिक में जो कि आपको खांसी से पूरी तरह से ठीक कर देता है? तो चलो दोस्तों, ये वीडियो में मैं आपको वही चीज़ आपको बताऊंगा कि आयुर्वेदिक में ऐसा क्या खासियत है। दोस्तों, ये वीडियो को पूरी तरह से देखिएगा, आधी अधूरी जानकारी काफ़ी खतरनाक होती है। दोस्तों, हम लोग को खांसी क्यों होता है? जब भी शरीर में कोई वायरस या बैक्टीरिया या कोई धूल जब फेफड़ों में चली जाती है, तो फेफड़ों उसको क्या करती है, उसको बाहर निकालने के लिए कोशिश करती है। उसके लिए वो हवा ज़ोर ज़ोर से फेंकती है, जिससे हम लोग को खांसी होता है। आयुर्वेद में कहा गया है, जब भी शरीर में वात और कफ की मात्रा काफ़ी बढ़ जाता है, तब भी ये आपको शरीर में खांसी का समस्या चालू होता है। अक्सर देखा गया है मार्केट में मिलने वाली जो कफ सिरप होते हैं, वो एक्चुअली खांसी को ठीक नहीं करते। कुछ समय के लिए वो क्या करते हैं, ब्रेन को सिग्नल देना बंद कर देते हैं, जिससे वजह से खांसी होता है। जैसे ही वो सिग्नल देना बंद हो जाता है, आपका खांसी कुछ टाइम के लिए तो रुक जाता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद फिर से खांसी चालू हो जाता है, जिससे खांसी कभी ठीक नहीं होता है और आप कंटिन्यू कफ सिरप या एंटीबायोटिक लेते रहते हैं। वहीं पे अगर आयुर्वेद का अगर हम देखें, आयुर्वेद क्या करता है, जो कि पुराना कफ आपका शरीर में जमा हुआ है, वो कफ को पूरी तरह से शरीर से निकाल देता है। जब वो कफ पूरी तरह से निकाल देता है, तब जाके खांसी से आपको पूरी तरह से आराम हो जाता है। तो ये चीज़ आप थोड़ा बहुत तो समझ गए होंगे, खांसी आयुर्वेद में क्यों ठीक होता है। दोस्तों, आयुर्वेदिक मेडिसिन बीमारी को दबाता नहीं है, ये बीमारी को बाहर निकाल फेंकता है। जहाँ पे आयुर्वेदिक मेडिसिन अगर आप लेते हैं, तो ये सिर्फ कफ को नहीं निकालता है, इसके साथ साथ फेफड़ों को इतना मजबूत कर देती है, आपको आसानी से कभी सर्दी खांसी होता ही नहीं है। लेकिन वहीं पे अलग कफ सिरप जो रहते हैं, वो क्या करते हैं, आपको दिन भर नींद ले आते हैं, बॉडी में काफ़ी सुस्ती ले आते हैं। लेकिन आयुर्वेदिक में ऐसा नहीं होता है। आयुर्वेदिक जो भी कफ सिरप आप लेंगे, तो उससे बीमारी को पूरी तरह से ठीक करता है, लंग्स को काफ़ी मजबूत करता है, इन्फेक्शन को पूरी तरह से ठीक कर देता है। आयुर्वेद में कई सारी दवाएं हैं, जैसे पिप्पली खंड, द्राक्षारिष्ट, कासनील डीएस, कासामृत, फिर बासावाले है, बासावारिष्ट। ये सारी दवाएं काफ़ी बेहतरीन माना जाता है। ये दवा को आप आराम से ले सकते हैं। हाँ, अगर आप बहुत लंबे समय से खांसी से पीड़ित हैं, तो आयुर्वेद के कुछ प्रीमियम मेडिसिन आते हैं, जो कि श्वासकाश चिंतामणि, श्वासार बटी, कांसार बटी, स्वर्ण पुष्पाशक रस, ऐसे काफ़ी बेहतरीन दवा है, जो कि स्वर्ण घटित दवा रहते हैं। ऐसे ये दवा मार्केट में काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं, लेकिन हम अपने पेशेंट को सिर्फ 600 रुपया में मेडिसिन देते हैं। आपको ये दवा कंटिन्यू लेना है। अगर आप दवा कंटिन्यू लेते हैं, 15 रोज़ 1 महीने के ही अंदर आपको धीरे धीरे इसका असर आना चालू हो जाएगा। आप ये बीमारी से पूरी तरह से ठीक हो पाएंगे। दोस्तों, तो आपको कैसा लगा मेरा ये साइंटिफिक रीज़न, जो कि आपको पूरी तरह से खांसी को कैसे ठीक करे, मैंने आपको बताया। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, जो कि मुझे लगता है आपको ज़रूर पसंद आया होगा, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।